أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المعين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز سامعین کرام، آئیے ہم اور آپ نہایت ہی عقیدت و احترام کے ساتھ حضور صاحب الاولاد فخر موجودہ رحمت عالم نور مجسم جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے پڑھی. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا و ملانا محمد معدن الجود والکرم و علی آلہ و اصحابہ بارک و سلم صلاة و سلام علیکی یا رسول اللہ صلاتم و سلام علیک یا حبیب اللہ. معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے اس دھرتی پر جس طرح سارے نبیوں میں سارے رسولوں میں سب سے افضل و اعلیٰ ہمارے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، اسی طرح سے تمام امتوں میں سب سے افضل امت اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب کی امت کو پیدا کیا. سب امتوں میں سب سے زیادہ شرف، عزت، وقار اور نیکیاں کرنے کا موقع اور کم وقتوں میں زیادہ ثواب حاصل کرنے کا موقع اللہ نے اس امت کو عطا فرمایا. قرآن مجید میں اس امت کی تعریف بھی ہے، اس کا منصب بھی ہے، اس کی ذمہ داریاں بھی ہیں. اگر ہم اپنی ذمہ داریوں کو نبھائیں تو یقیناً قرآن مجید نے جو منصب ہمیں عطا فرمایا اس منصب کے لائق ہو کر ہم ساری دنیا کی قیادت کر سکتے ہیں. اللہ ارشاد فرماتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. اللہ فرماتا تم سب سے بہترین امت ہو، تمام امتوں میں سب سے افضل و اعلیٰ ہو. اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ ذمہ داری عطا فرمائی کہ تأمرون بالمعروف تم نیکیوں کا حکم دیتے ہو، وتنهون عن المنکر اور لوگوں کو برائیوں سے روکتے ہو. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، کسی اچھائی کی طرف لوگوں کو دعوت دینا اور کسی برائی کو دیکھ کر کے اسے مٹانے کی کوشش کرنا، یہ خاص وصف اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا فرمایا. یہ وہ مشن ہے، یہ وہ کام ہے جس کے لیے اللہ نے کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام کو دنیا میں بھیجا. انبیاء کرام کے آنے کا مقصد کیا تھا؟ کہ وہ لوگوں کو نیکیوں کی دعوت دیں، اچھائیوں کی طرف بلائیں اور برائیوں سے لوگوں کو منع کریں، بری چیزوں سے لوگوں کو بچائیں. یہی مقصد لے کر انبیاء کرام دنیا میں آتے رہے. جب آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد نبوت و رسالت کا دروازہ بند ہو گیا تو اللہ نے یہ ذمہ داری اس امت کو عطا فرمایا. اب یہ تمہارا کام ہے کہ تم نیکیوں کی دعوت دو اور برائیوں سے روکو. افسوس، سخت افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ اس صدی میں، اس زمانے میں، جس زمانے میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، انسانوں کی لائف اسٹائل اتنی بدل گئی، اتنی بدل گئی کہ ہمارا یہ منصب بھی آج ہم سے دور ہوتا جا رہا ہے، بلکہ دور ہو گیا ہے.
आलम यह है कि हम दूसरों को नेकियों की दावत क्या देते, दूसरों को बुराइयों से क्या रोकते। आज हमारी लाइफ स्टाइल ने हमें इस खतरनाक मोड़ पे लाके खड़ा कर दिया है कि बाप अपने बेटे की बुराइयों को देखकर उसे रोकने की कोशिश नहीं करता। आज माँ अपनी बेटी की बुराइयां देखती है मगर उसे रोक नहीं सकती। एक भाई अपने भाई को बुरे काम में देखता है मगर उसे मना नहीं करता। एक दोस्त अपने दोस्त को बुराइयों में डूबा हुआ देखता है मगर उसे मना करने की कोशिश नहीं करता। ना हम अपने घर वालों को, अपने भाई बहनों को, अपने माँ बाप को, अपने दोस्तों को, ना तो आज हम नेकियों की दावत देते हैं और ना उनकी बुराइयों को देखकर हम उन्हें बुराइयों से रोकने की कोशिश करते हैं। ये वो खतरनाक माहौल है और ये वो खतरनाक मोड़ है हमारी जिंदगी का कि मैं यहीं पर रोककर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो हदीसें आपके हवाले कर रहा हूं। जिस दिन आम उम्मत के अंदर ये बात पैदा हो जाएगी तो वो इंतजार करे अल्लाह की जानिब से अजाब का। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, पैगंबर इस्लाम का ये इरशाद है, आपने फरमाया कि जब तुम या तो तुम नेकियों की दावत दोगे और बुराइयों से रोकोगे या फिर अल्लाह ताला तुम पर ऐसा अजाब भेजेगा जो अजाब तुम्हें तबाह कर देगा। फिर तुम अल्लाह की बारगाह में दुआ करोगे और अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं करेगा। एक हदीस ये हुई, दूसरी हदीस सुने। उसी तिर्मिजी में ये हदीस भी मौजूद है, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि या तो तुम नेकियों की दावत दोगे और लोगों को बुराइयों से रोकोगे या अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर ऐसा हाकिम मुसल्लत करेगा जो तुम्हें तबाह व बर्बाद कर देगा। फिर तुम उसके खिलाफ दुआ करोगे, तुम्हारे नेक लोग दुआ करेंगे मगर अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल न करेगा। अब ये दोनों हदीसों को मिलाने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि दोनों हदीसें अलग अलग नहीं है बल्कि दोनों का मफहूम और माना एक है। अल्लाह के नबी ने फरमाया एक जगह कि अगर तुम नेकियों की दावत छोड़ दोगे, बुराइयों से रोकना छोड़ दोगे तो अल्लाह अजाब भेजेगा, और दूसरी जगह फरमाया कि जब तुम नेकियों की दावत बंद कर दोगे, बुराइयों से रोकना बंद कर दोगे तो अल्लाह कोई जालिम हाकिम मुसल्लत करेगा। तो मैं समझता हूं दूसरी हदीस में जहां पर अजाब भेजने की बात की गई और पहली हदीस में जहां पर जालिम हाकिम को भेजने की बात की गई, इन दोनों का मतलब यह है कि वही जालिम हाकिम अल्लाह का अजाब बनकर आएगा। तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आप जरा अंदाजा लगाएं, अल्लाह के नबी ने फरमाया तब इतनी देर हो चुकी होगी कि तुम्हारे नेक लोग भी दुआ करेंगे तो अल्लाह उनकी दुआएं कबूल न करेगा। ये हम इंसानी दौर के उस खतरनाक मोड़ पर आ गए हैं। आज हम इसे अपनी तहजीब समझते हैं, हम इसे आला तालीम याफ्ता लोगों का कल्चर समझते हैं। भाई मेरी लाइफ मेरे साथ, उसकी लाइफ उसके साथ, हम क्यों उसको मना करें? बेटी जवान हो चुकी है, पढ़ी लिखी है और अब उसके अपने तौर तरीके हैं, वो अपना फैसला खुद ले सकती है। बेटा हमारा जवान हो चुका, पढ़ा लिखा है, वो खुद अपनी जिंदगी के फैसले कर सकता है। अब हम उसकी जिंदगी में टांग अड़ाने वाले कौन हैं? चाहे वो बेटा बेहुदा हो चुका हो और चाहे वो बेटी हरामखोर हो चुकी, मगर बाप और माँ और घर वालों की जुबान पर बस ये फिल्मी डायलॉग रहते हैं कि भाई उसकी लाइफ उसके साथ, मेरी लाइफ मेरे साथ। अगर यही है तो याद रखो, अल्लाह के नबी ने बड़ी खूबसूरत मिसाल के जरिए से ये समझाया कि बुराई करने वाला तो बुराई में डूबेगा ही, वो तो हलाक होगा ही। जो लोग उस बुराई से मना नहीं करेंगे और उस बुराई को वक्त रहते उसकी रोकथाम नहीं करेंगे, उसके साथ वो लोग भी हलाक हो जाएंगे।
आप ये ना समझो कि मेरी लाइफ मेरे साथ, मुझे क्या जरूरत उसे रोकने की, मुझे क्या जरूरत मना करने की। नहीं, जरूरत है, क्योंकि अगर आपने अपने करीबियों को, अपने घर वालों को आपने बुराई से नहीं रोका, वही बुराई आपके परिवार को अल्लाह के अजाब में उड़ेल देगी। आप जरा गौर करें, अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद है, कि कुछ लोग सफर के लिए रवाना हुए और उन्होंने कश्ती का सफर शुरू किया, और वो एक ऐसी कश्ती थी जो दो मंजिला थी, दो मंजिला कश्ती थी। तो ये हुआ कि कौन ऊपर रहेगा, कौन नीचे रहेगा, इस काम के लिए उन लोगों में आपस में कुरा अंदाजी हुई, कुरा डाला गया, चिट्ठी डाली गई कि भाई कौन सा ग्रुप ऊपर रहेगा, कौन सा ग्रुप नीचे रहेगा। अब वो चिट्ठी पड़ी, कुरा अंदाजी हुई, तो एक तबका, एक ग्रुप ऊपर चला गया और एक ग्रुप नीचे आ गया। अब पानी का जो जखीरा था वो ऊपर वाले हिस्से में था, तो नीचे वाले लोग पानी लेने के लिए बार बार ऊपर जाते, तो ऊपर वालों को परेशानी होती, तो उन लोगों ने उनसे झगड़ा किया, डांटा। तो उन लोगों ने कहा ठीक है, अब हम पानी लेने के लिए ऊपर नहीं आएंगे, हम अपना इंतजाम खुद कर लेंगे। तो नीचे वालों ने क्या किया, अल्लाह के नबी फरमाते कि उन्होंने पानी लेने के लिए कश्ती का तख्ता तोड़ना शुरू कर दिया, कश्ती का तख्ता तोड़ना शुरू किया कि हम यहीं से तख्ता काट करके, तख्ता तोड़ के पानी निकाल लेंगे, हम तुम्हारे पास पानी लेने नहीं आएंगे। तो हुजूर अली सलाम फरमाते ये जो उन्होंने बुराई शुरू की, ये जो गलत काम शुरू किया कश्ती को तोड़ने का, अब आप यहाँ पर ये कह सकते हो, अरे भाई उनकी जिंदगी उनके साथ, मेरी जिंदगी मेरे साथ, वो क्या कर रहे हैं, मुझे क्या जरूरत उन्हें रोकने की है? वो अपना अपनी जिंदगी अपने हिसाब से गुजार रहे हैं, हम अपनी जिंदगी अपने हिसाब से। अगर यही बात रहेगी तो ये तो सही है कि पहले तो नीचे वाले डूबेंगे, मगर उसके बाद आप भी डूबने से बच नहीं पाओगे। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर वक्त रहते ऊपर वालों ने नीचे वालों का हाथ रोक दिया और तख्ता तोड़ने से उन्हें मना किया, बचा लिया, तो उन्होंने उनको भी बचाया और अपने आप को भी बचाया। और अगर वो खामोश रहे उस बुराई को देख करके भी, तो वो बुराई करने वाले तो डूबेंगे ही, ऊपर वाले भी उन्हीं के साथ हलाक हो जाएंगे। यही मिसाल है बुराई को न रोकने की। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब तुम बुराइयों को नहीं रोकोगे, वो बुराइयां तुम्हारे परिवार तक पहुंचेंगी, तुम्हारे घरों तक पहुंचेंगी, तुम्हारी बहू बेटियों तक पहुंचेंगी। और आज उन्हीं बुराइयों को ना रोकने का नतीजा है, अगर हमने पूरी ताकत के साथ अपने दीन के खिलाफ, अपने मजहब के खिलाफ, अपनी शरीयत के खिलाफ, अपने नबी के खिलाफ, नबी की सीरत के खिलाफ उठने वाली बदमाशियों को, बदतमीजियों को, बेहूदगियों को अगर हमने रोकने की पूरी ताकत लगाई होती और सही तरीके पर उसे रोका होता, तो आज ये तूफान बदतमीजी हमारी निगाहों के सामने न होता। आज ये आलम है, कुछ सालों पहले तक कोई कुछ कहते हुए सोचता था, डरता था, मगर आज अगर किसी को हीरो बनना होता है तो मुसलमानों के खिलाफ बोलता है, वो आपके दीन के खिलाफ बोलता है, आपके मजहब के खिलाफ बोलता है, आपके कल्चर के खिलाफ बोलता है, फिर जनाबे वाला वो हीरो बन जाता है। एक वक्त था कि बोलते हुए जो डरते थे, आज इसलिए बोलते हैं ताकि हीरो बन जाए। इसकी वजह सिर्फ ये है कि उस बुराई को जिस तरीके से रोकना चाहिए था, हमने उसे रोकने की कोशिश नहीं की, हम उसमें नाकाम हुए। आज ये बुराइयां हमारी आंखें देख रही हैं, हमारे कान सुन रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द हो रहा है और हम उस पर बिल्कुल खामोश हैं। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, अल्लाह के नबी सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें बड़ा खूबसूरत कल्चर अता फरमाया, बहुत शानदार तरीका अता फरमाया। आप देखें, एक जानवर के अंदर, एक जानवर में एक बीमारी होती है तो लोग उस जानवर को और जानवरों से अलग कर देते हैं,
ताकि दूसरे जानवर महफूज रह सकें। एक इंसान के अंदर कोरोना होता है, उस इंसान की जिंदा बॉडी तो छोड़िए मुर्दा बॉडी को भी कब्रिस्तान से अलग हिस्से में दफन किया जाता है। ऐसा एहतियात करते हैं अल्लाह के बंदे। अगर तुम इन बीमारियों के बारे में इतना अपने आप को बचाते हो तो बुराइयों के बारे में अपने आप को बचाने की कोशिश क्यों नहीं करते, क्योंकि ये बुराइयां बीमारियों से कहीं ज्यादा खतरनाक होती हैं। बीमारी तो कुछ दिनों के बाद ठीक भी हो जाती है, मगर बुराई जब फैलती है किसी कौम में तो फिर पूरी कौम को लेके तबाह बर्बाद कर देती है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, इसलिए अल्लाह के नबी सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराइयों से, बद मजहबी से, बद अकीदगी से, बद अमली से हमें रोकने के लिए वाज इरशाद फरमाया, इय्याकुम व इय्याहुम, तुम अपने आप को उनसे दूर रखो और उनको अपने आप से दूर रखो, कहीं वो तुम्हें गुमराह न कर दें, कहीं वो तुम्हें हलाक न कर दें। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, अब आप जरा सोचें, इतनी अहम जिम्मेदारी, मगर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमाल से लेकर अकीदे तक, आमाल से लेकर अकीदे तक हर बुराई से हमें बचने का हुक्म दिया, और उलमाए अहले सुन्नत ने, दीन के उलमा ने बड़ी बड़ी कुर्बानियां लड़ी, मगर उसके बावजूद कभी बद मजहबियत को अहले सुन्नत के साथ शरीक नहीं होने दिया। आप जरा गौर करें, एक जमाना था जब मोतजला जैसा फिरका पैदा हुआ और उसने कहा कि कुरान अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह ने कुरान को पैदा किया है, ये कुरान अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह तबारक व ताला की सिफत नहीं है, ये कदीम नहीं है बल्कि मखलूक है, जैसे हम और आप मखलूक हैं। मखलूक होने का मतलब ये हुआ कि जैसे हम खत्म हो जाते हैं इसी तरह अल्लाह का कुरान भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि जब मखलूक है तो हर मखलूक को खत्म होना है। उस जमाने में आप देखें कि जब ये फितना और जब ये फिरका, उस जमाने के बादशाह मामून ने इसे सरकारी सतह पर चलाया और कैदियों की अदला बदली में भी जब उसने ये रवैया अपनाया कि कैदियों से पूछता कि तुम कुरान को मखलूक मानते हो या नहीं, अगर वो कहता कि कुरान मखलूक है तो उसको छोड़ा लेता, और अगर कहता कुरान मखलूक नहीं है तो उसे नहीं छोड़ाता। इतनी शिद्दत के साथ ये फितना उठा, मगर अल्लाह तबारक व ताला ने उस जमाने में भी अहले हक, अहले ईमान के सरदार हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल को पैदा किया। आपने कोड़े खाए, जेल गए, सख्तियां बर्दाश्त की, मगर उस फितने को उसी जमाने में दफन कर दिया और सारी दुनिया से मनवा लिया कि कुरान अल्लाह की किताब है, अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की सिफत है, कदीम है, ये मखलूक नहीं है। वो फितना उसी जमाने में खत्म किया। अब अगर ये होता कि भाई वो क्या कह रहे हैं, हम क्या कह रहे हैं, हमसे उनसे क्या लेना देना, तब ये फितना कभी खत्म होता, कभी खत्म नहीं होता। हजरत सैयदना शेख अहमद हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी, इमाम रब्बानी सैयदना शेख मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस जमाने में, जबकि सरकारी सतह पर अकबरी दौर में पूरे इस्लाम की जड़ें खोद करके तमाम बातिल अदियानों को एक माजून मुरक्कब बना करके इस्लाम के वजूद को खत्म करने की कोशिश की गई, मुनकरात शरईया अलल एलान उसका रिवाज किया गया, मस्जिदें मिसबार होने लगी, शरा इस्लाम पर हमले होने लगे, और उसने तकरीबन अहले हुनूद के ज्यादातर अकाइद को शामिल करके एक नया मजहब गढ़ा, एक नया धर्म पैदा किया जिसका नाम उसने दीन इलाही रखा, तमाम दीनों को मिलाकर माजून मुरक्कब करके तैयार किया। उस जमाने में क्या था, कोई खड़ा हुआ, बादशाह का हुक्म हुआ कत्ल कर दो, बात खत्म हो गई। मगर उस जमाने में भी अल्लाह तबारक व ताला ने अहले सुन्नत वल जमात के सरदार हजरत सैयदना मुजद्दिद अल-फिसानी अलैहि रहमत व रिज़वान को पैदा किया, और उन्होंने पूरी जिंदगी, पूरी जिंदगी इस फितने को खत्म करने के लिए
अपनी जिंदगी को दाव पर लगा दिया, यहां तक कि जेल भी गए और लास्ट में अल्लाह ने इतनी कामयाबी दी कि अकबर तो मर गया मगर उसका बेटा जहांगीर उसने आपके हाथ पर तौबा किया और आपसे मुरीद हुआ। आपने ये शर्त लगाई कि मैं इस शर्त पे मुरीद करूंगा कि तेरे बाप ने जितने मुनकराते शरईया को सरकारी सतह पर रिवाज दिया है इन सबको मनसूख करो और कुरान और सुन्नत की जो तालीम हमारे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चली आ रही है उसी के निफाज का हुक्म सादिर करो। तो आखिरकार अल्लाह ताला ने अहले हक को ये फतेह अता फरमाई। बताना ये है हर जमाने में अल्लाह ताला ने ऐसे उलमा और ऐसे लोगों को पैदा किया जो हक की हिमायत करते रहे, अगर ऐसा ना होता तो हक और बातिल दोनों एक हो जाते, फिर हम हक को पहचान ना पाते। ये जंग और ये तरतीब और ये तमीज मैदान करबला से शुरू हुई और मैदान कयामत तक जारी रहेगी। इसी भारत की सरजमीन पर जब अंग्रेजों ने भारत को पूरी तरीके से लूटने के बाद, यहाँ से जाने के बाद हमेशा के लिए इस मुल्क को बर्बाद करने का एक प्लान तैयार किया, तो उसमें कई लोगों को खरीद करके उनसे उनके गलत अकीदे उनके ईमान को खरीद कर उनसे किताबें लिखवाई, गलत अकीदे पैदा कराए और तरह तरह की बिदात व खुराफात मुसलमानों में पैदा करने के लिए अलग अलग फिरकों को जन्म दिया। ये देवबंदी फिरका, ये वहाबी फिरका, ये चकड़ाली फिरका, ये कादियानी फिरका, ये राफजी फिरका, जनाबे वाला ये फला फिरका, ये फला फिरका, नए नए फिरके कुकुर मुद्दों की तरह पैदा किए। मैंने हमेशा चैलेंज किया 1857 से पहले भारत की सरजमीन पर दो फिरकों के अलावा कोई फिरका दिखा दे, जितना चाहे मैं उसको मुंह मांगा इनाम दे दूंगा। सिर्फ दो फिरके थे, एक सुन्नी और एक शिया, इसके अलावा तीसरा कोई फिरका, कोई मदरसा, कोई मस्जिद भारत की सरजमीन पर नहीं दिखाया जा सकता। ये सब अंग्रेजों की पैदावार है। आप देखे मगर आला हजरत रजी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ने उसी जमाने में पैदा किया और आला हजरत ने अपनी 1000 तसनीफात में अपने जमाने के तमाम फिरकों का उनके तारुफ कराया, उनका अकीदा लिखा, उनके बातिल अक़वाल लिखे और लिखा कि अल्लाह के नबी की निगाहें इस दौर को भी देख रही हैं और क़यामत तक के दौर को देख रही हैं। मुस्तफ़ा प्यारे ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, सिर्फ एक जन्नती, बाकी 72 जहन्नमी होंगे। तो आला हजरत ने अपनी किताबों में उन 72 फिरकों की निशानियां बताई, उनके अकीदे बताए, उनके तरीक़े बताए और हमसे कहा कि प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें इन बातिल फिरकों से दूर रहने का हुक्म दिया, तो हमारी आफियत इसी में है कि मुस्तफ़ा से करीब रहें, बाकी सारी बातिल फिरकों से दूर हो जाएं। एक सबक दिया, एक नारा दिया, एक पहचान दिया, एक अलामत दी, एक कल्चर दिया और ईमान का ये जुमला दिया, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। इमाम अहले सुन्नत सैयदी सरकार आला हजरत के पड़ पोते हुजूर ताजुश्शरिया पूरी जिंदगी ये ऐलान करते रहे, जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, जिंदगी है नबी की नबी के लिए। मुस्तफा को जान ले, मुस्तफा को मान ले, उनकी शरीयत पे अमल कर ले, दुनिया भी जन्नत है और आखिरत की जन्नत तो तेरे ही लिए है। इसलिए मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, ये जितने बातिल फिरके हैं अगर आप इनसे अपने आप को दूर न रखो, इन्हें अपनी जमात में शादी ब्याह के जरिए से, दोस्ती के जरिए से, खान पान के जरिए से, ताल्लुकात के जरिए से और तमाम मामलात के जरिए से आप अगर इनके अंदर गुड़मुड़ होकर के रहते हो तो बताओ क्या हम हक को बातिल से अलग कर रहे हैं? क्या अंबिया कराम ने जो तालीम दी और उम्मत के उलमा ने हमें जो सिखाया और जिस तरीके पे चलाया, क्या हम उस नजरिए के हामिल हैं? है
हरगिज नहीं, जो अल्लाह और उसके रसूल का नहीं है वो हमारा कभी नहीं हो सकता। कुरान मजीद में फरमाया वलाउ कानू आबाअहुम औ अबनाअहुम औ अशीरतहुम, अगरचे वो तुम्हारे बाप हो, अगरचे वो तुम्हारे भाई हो, अगरचे वो तुम्हारे घर खानदान के हो, जब अल्लाह और उसके रसूल के नहीं तो हमारा उनसे कोई रिश्ता नहीं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम पैगंबर हैं, नबी हैं, उनका बेटा अल्लाह का दुश्मन निकला तो आपको अल्लाह ने हुक्म क्या दिया, इन्नहु लैस मिन अहलिक, अब ये तेरा बेटा नहीं रहा, जो मेरा नहीं रहा वो तेरा भी नहीं रहा, डूबने दो इसे, इसके लिए डूबना मुकद्दर हो चुका। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, जब अंबिया किराम को अल्लाह ने ये हुक्म दिया तो हम तो उन्हीं के मुत्तबईन हैं। हम ये देखते हैं कि शादियों में और तमाम मामलात में आज हम इन चीज़ों को फरामोश करते जा रहे हैं। धड़ल्ले से बद मजहबों की शादियाँ, धड़ल्ले से उनके साथ दावतें, धड़ल्ले से उनके साथ मामलात, ये सारी चीज़ें वो हैं कि फिर इंतज़ार करो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जब तुम हक के साथ कायम न रह करके बातिल की आमेजिश करोगे और जब तुम बुराइयों से नहीं रोकोगे तो उस वक्त का इंतजार करो, अल्लाह ऐसा हाकिम मुसल्लत करेगा कि उसके खिलाफ तुम दुआ भी करोगे अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल नहीं करेगा। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, इसलिए वो तमाम बातिल बद मजहब फिरके जिनके अकायद जिनके अमाल बिला शुबहा इस्लाम के खिलाफ हैं, अल्लाह और उसके रसूल की शान में उनकी किताबों में सरीह गुस्ताखियां मौजूद हैं, इनसे दूर नफूर हमारे लिए लाजिम है। वरना याद रखो तिर्मिजी शरीफ की एक और हदीस सुन लो तो बात समझ में आए, अल्लाह ने एक एक कौम के ऊपर अजाब भेजा, फरिश्ते अजाब लेके गए तो वापस आए, अर्ज किया मौला वहां तो तेरे कुछ बंदे हैं जिन्होंने कभी भी तेरी नाफरमानी नहीं की, ए अल्लाह हम पूरी बस्ती पे अजाब कैसे उतारें, कुछ ऐसे हैं जो तेरे जिक्र फिक्र में लगे हैं। अल्लाह फरमाता मैं खूब जानता हूँ ऐसे बंदे भी वहां हैं, मगर ऐसे बंदों ने बुराइयों को देख करके कभी अपना चेहरा उन पर सख्त नहीं किया, कभी बुराइयों को रोकने के लिए आवाज नहीं उठाई, तो जो बुराइयों को नहीं रोकने वाला है हमारा अजाब उसके लिए भी है। तो आप जरा देखें, ये सोच लेना भाई हम तो नमाजी हैं, हम तो सुन्नी सहीउल अकीदा हैं, हम तो अपनी जगह पर हैं, बाकी भाई कैसा है, बेटा कैसा है, बेटी कैसी, दोस्त कैसा है, हमें उनको मना करने की क्या जरूरत। ये चीजें आपको बचा नहीं पाएंगी, आप अपना हक अदा करें। और हक अदा करने की तीन सूरतें हैं। हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं मर रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगयिरहु बियदी फइन लम यस्तते फबिलसानी फइन लम यस्तते फबिकल्बी। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम में से जो कोई किसी मुनकर को देखे, किसी बुराई को देखे, उसे अपने हाथ से मिटा दे, उस बुराई को रोक दे, यानी ताकत से उसे रोके। अगर वो अपनी ताकत का इस्तेमाल नहीं कर सकता, कमजोर है, तो उसके खिलाफ अपनी जुबान इस्तेमाल करे, लोगों को समझाए बताए बचाए। अगर वो इस लायक भी नहीं है, हालात इतने खराब हैं कि वो अपनी ताकत का भी इस्तेमाल नहीं कर सकता, अपनी जुबान का भी इस्तेमाल नहीं कर सकता, तो फरमाया कि उसे दिल में बुरा जानो और वहां से हट जाओ, उसे दिल में बुरा जानो यहां से हट जाओ। ये बड़ा ज़ईफ ईमान है, बड़ा कमजोर ईमान है, मगर ये आखिरी दर्जा है, इतना तो कर लो। लेकिन जालिमों के साथ, मुनकरों के साथ, बद मजहबों के साथ रहना और उनके साथ दोस्तियां करना, इन चीजों से अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने मना किया। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, चाहे जितनी भी अकलें लगा लो, हम जानते हैं, बल्कि आज तो उन उलमा को भी बुरा कहा जाता है जो उलमा ये हक बात आपको बताते हैं, उन्हें भी बुरा कहा जाता है। ठीक है आप बुरा कह लो, मगर अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम उलमाए अहले सुन्नत जरूर पहुंचाते रहेंगे, यह उनका फर्ज मनसबी है। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, इसलिए तबाही और बर्बादी का एक बड़ी वजह यह है
कि हमने हक और बातिल को मिला दिया, हमने इम्तियाज खत्म कर दिया, नेकियों की दावत देना बंद कर दिया, बुराइयों से रोकने के लिए आज हमारे पास हिम्मत नहीं है, ताकत नहीं है, हम अपने घर वालों को नहीं रोकते और दुनिया के नए कल्चर के हवाले कर दिया, उनकी लाइफ उनके साथ, मेरी लाइफ मेरे साथ, इससे काम नहीं बनता। قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا, अल्लाह ने ये फर्ज किया है अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ, ये आपकी जिम्मेदारी है। ठीक है वो नहीं मानता ना माने, मगर आप अपना फर्ज तो अदा करो, आप उसे समझाने की कोशिश तो करो, आप उसे हक बात बताने की कोशिश तो करो। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, इसलिए अहले सुन्नत वल जमात पर कायम रहें, अहले हक के साथ रहें, हमेशा हक वालों का साथ दें, बद मजहबों से, बद अकीदों से, बद अमलों से, और जिनका जिनका मामला, जिनकी बदमजहबियत हद कुफ्र तक पहुंची हुई है, उलमाए अहले सुन्नत ने जिन पे कुफ्र के फतवे दिए, उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। मगर एक बात याद रखें कि आप फतवा देने वाले नहीं हो, आप तय करने वाले नहीं हो, आपको ये हक नहीं दिया गया कि आप किसी को बद मजहब कह दो, किसी को बद अकीदा कह दो, जिसको चाहो जो कह दो। नहीं, हकीकत में अगर वो बद मजहब है तो उसके लिए यही हुक्म है, वरना ये बात याद रखना कि अगर वो शख्स ऐसा नहीं है और आपने उसे बद मजहब कहा, बद अकीदा कहा, तो वो हुक्म आप ही पे पलट जाएगा, वो हुक्म आप पे पलट जाएगा। इसलिए दीनी मामलात में उलमा की तरफ रुजू किया करें। अगर किसी शख्स की जुबान से बद मजहबी की बातें आती हैं, उसके अमल से बद मजहबियत नजर आती है, तो यकीनन उसे बद मजहब कहा जाएगा। लेकिन आप अपने तरीके से किसी को भी चाहो कुछ भी कह दो, ये हक आपको शरीयत ने नहीं दिया, इस बात को अच्छी तरह समझें। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, अब वो खुद बद मजहब हो, खुद बद अकीदा हो, अपनी जुबान से ऐसी बातें निकालता हो, या बद मजहबों के साथ रहता हो और उन्हें मुसलमान जानता हो, उनके बातिल अकीदों के बावजूद उन्हें हक पर समझता हो, तो बेशक वो शख्स भी उन्हीं में से है। तो ये बातें शरीयत इस्लामिया की बहुत अहम बातें हैं, हमें अपनी जिंदगी के अंदर वही पैरवी करनी चाहिए जो अल्लाह और उसके रसूल ने हमें दिया। कोई आपका साथी नहीं, कोई आपका मुआविन नहीं, अगर आपका रब आपसे राजी है तो अल्लाह की मदद आपके साथ रहेगी। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला हमें और आपको हक बात पर अमल की तौफीक अता फरमाए, अहले सुन्नत वल जमात पे कायम रखे, इसी अकीदे और तरीके पे हमें मौत नसीब फरमाए। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बी वअतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।